300 कैसा है 125 ये 350 का 300 मुच्छू का भाई आइए बोलो यार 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 बारी 350 300 400 400 400 400 रे भाया 350 क्या नको पैसे की करते रे आप कम करो 350 नको तो हमारा नाम नको तो हमारा नाम बोलो 200 200 200 200 200 200 250 जावेद करा ये नहीं लो जी भाई आइए कहते चार चार हाँ बोलो 100 रुपये 100 रुपये 90 रुपये 90 रुपये 90 रुपये ओ अन्नम्मा 100 रुपये ओ अन्नम्मा ये मुल्का वैसे लगा से 100 रुपये अच्छा है बे चार है ಏ ಅದೊಂದು ತಗೋರೋ ये दोन ಬರ್ತೀನಿ ನೋಡಿ ಏ ಮುಂಡ ಹಾಕಿದ್ದೆ ಹೊಡಿ ಏ ಬರೀ ಅಡಿಸೆ ये 200 लगा हुआ है लगा बोलो हाँ यार ಏ ಅದು ತುಮಕೋ 300 ಅದ್ರ ಮ್ಯಾಗ ಮುಂಡ ಹೊಡೆ ಹಾಕು ದಮ್ದೈತೆ अन्य ಆಗಲ್ಲ ಲೇವು ಏ ಆಗ್ತಾವ ಯಾಕೆ ಆಗಂಗಿಲ್ಲ पाठ बोलो मोस्ट 300 लगा 300 300 300 300 मुट्ठी 250 रुपए का हाँ एक रुपड़ी डालेगा तुम्हें तो और कितने बच्चे बोले बोलो बच्चे 17 देंगे क्या 17 टैली करना हाँ बोल बोलो लड्डू बोलो बोलो 300 350 400 400 400 400 400 जाने बोलो 400 मान